हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। एंड इससे पहले क्लास में हमने देखा था वॉल्यूम ऑफ लंग्स व्हिच इज मेजर्ड बाय द स्पायरोमेट्री एंड पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। अभी इसके बाद में हम पढ़ने वाले कैपेसिटीज ऑफ द लंग। ओके, लेट्स कंटिन्यू। लंग कैपेसिटी, these are I have already written here. लंग कैपेसिटीज। लंग कैपेसिटीज में हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले inspiratory capacity, that is inspiratory capacity. In the inspiratory capacity, at the end of expiration, forcefully inspired की हुई एयर को होल्ड करने की लंग्स की कैपेसिटी को मेजर करना। ठीक है, एयर कितनी होल्ड कर पा रहा है हमारे अल्वेओलाई, हमारा लंग्स एयर को होल्ड कितना कर पा रहा है उसको मेजर करना। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी ऑफ लंग, इट इज एट द एंड ऑफ एक्सपायरेशन फोर्सफुली इंस्पायर्ड। और ये जो इंस्पायरेटरी कैपेसिटी है वो रहती है नियर अबाउट, जैसे इसका फॉर्मूला है, जब इनहेल एक्सहेल करेंगे कंप्लीट उसमें आ जाएगा आपका टिडल वॉल्यूम प्लस इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। टोटल कितना टिडल वॉल्यूम रहता है 500 ml प्लस इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम रहता है 31 इक्वल टू 3600 ml. Okay, this is total inspiratory capacity. After that, functional residual capacity. Functional residual capacity. Amount of air left in a lung after a normal respiration. नॉर्मली एक्सपायर करने के बाद में लंग्स में जो अमाउंट रिमेनिंग रहती है दैट इज अ फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी, जो कि कितनी रहेगी? सबसे पहले अमाउंट ऑफ एयर लेफ्ट इन लंग्स आफ्टर नॉर्मल रेस्पिरेशन, दैट इज इसमें आ जाएगा आपका रेसिडुअल वॉल्यूम प्लस एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। जो रेसिडुअल वॉल्यूम है वो कितना रहता है 1200 ml प्लस एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी कितना रहता है 1200 ml। तो कंप्लीट कितना हो गया आपका 2400 ml। ठीक है, तो इतना फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी रहता है। आफ्टर दैट नेक्स्ट पॉइंट, vital capacity. Vital capacity is the sum of forceful inspiration and expiration. फोर्सफुली इंस्पायर की हुई एयर का और फोर्सफुल एक्सपायर की हुई एयर का सम। इट मीन्स इट इज a sum of forceful expiration and forceful inspiration. So how much it is? इसका फॉर्मूला है टिडल वॉल्यूम प्लस इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम प्लस
एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना आएगा? टीडल वॉल्यूम रहता है 500 ml प्लस इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम रहते हैं 3100 प्लस एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम रहता है 1200. हाउ मच इट इज? 3000, 4000 and this is complete is 4000, 47 total it is. Understood? This is the total amount of vital capacity. And what is the vital capacity? Vital capacity क्या होता है? It is sum of forceful inspiration expiration, जिसका फॉर्मूला ये है. इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन को हम बोलते क्या? वो कैपेसिटी भी आ जाएगी, टीडल वॉल्यूम, उसके बाद में इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी आ जाएगा, देन एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी आ जाएगा, उसका पूरा सम आ जाएगा. अभी टोटल लंग कैपेसिटी. टोटल लंग कैपेसिटी क्या है? नेक्स्ट टॉपिक. इसी में वॉल्यूम में व्हाट इज द टोटल लंग कैपेसिटी और टोटल लंग वॉल्यूम बोलते थे इसको सम ऑफ ऑल द वैल्यूज. मतलब टीडल वॉल्यूम, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम प्लस एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम प्लस रेसिडुअल वॉल्यूम. पूरा कितना हो गया? टीडल वॉल्यूम आता है आपका 500 ml प्लस इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम 3100 ml. एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम आ जाएगा आपका 1200 प्लस रेसिडुअल वॉल्यूम भी क्या आता है आपका 1200. सो इट इज टोटल, हाँ टोटल 6000 ml. इतनी टोटल लंग कैपेसिटी रहती है ह्यूमन लंग्स की. Have you clear your concept? This is simplest and conceptual study that you are going to be learn in this channel. This information or this lecture is going to be very beneficial for the all kind of medical student as well as science student who have biology and science in their subjects in their academic study. So this is all about the capacities. Capacities are 4 types. First one, inspiratory capacity. Second one, functional residual capacity. Third one, vital capacity. And fourth one is total lung capacity. Before this, we have completed the volumes of lungs. Okay. Now next one. Here is completion of capacities. Now sounds. Sound of respiration. That is sound of respiration. Have you heard ever this patient have a raunchy sound? या फिर patient have something ataxic sound, ataxic respiration or apneustic respiration. Have you heard ever in the hospital while doing a duty? So first of this, apneustic respiration. Apneustic respiration. It is high pitch respiration. It is a high pitch respiration. ठीक है? जब पेशेंट इंस्पायर करता है, जब पेशेंट इंस्पायरेशन करता है तब हाई पिच साउंड सुनाई देता है. ठीक है? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, दिस ड्यूरिंग inspiration, this sound heard during inspiration and this sound is high pitch. अपने एक्सप्रेशन में और क्या होता है? इसमें जो इंस्पिरेशन है वो प्रोलॉन्ग टाइप तक रहता है. इंस्पिरेशन
for prolonged period, और ये किसकी वजह से होता है? जो पॉन्स के दो पार्ट पढ़े थे हमने, एक तो प्नेमोटैक्सिक और दूसरा अपनेस्टिक। जो प्नेमोटैक्सिक था वो अपर पार्ट में प्रेजेंट था, पोल्स के अपर पार्ट में प्रेजेंट था, तो वो क्या कंट्रोल करता था? रेस्पिरेशन एंड एक्सपायरेशन। और ये जो अपनेस्टिक रेस्पिरेशन सेंटर था वो क्या कंट्रोल करता था? इंस्पायरेशन और इंस्पायरेशन की डेप्थ। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है? इंस्पायरेशन प्रोलॉन्ग हो रहा है, मतलब इंजुरी कहाँ हो गई होंगी? अपनेस्टिक रेस्पिरेशन सेंटर पे। ठीक है, सो ड्यू टू डैमेज इन द लोअर पोर्शन ऑफ पॉन्स और ड्यू टू डैमेज इन द अपनेस्टिक रेस्पिरेटरी सेंटर, there is a prolonged inspiration. There is a prolonged period of inspiration. It sounds high pitched. Okay, it heard during inspiration. ठीक है, इसमें फिर से ये जो अपनेस्टिक रेस्पिरेशन के साउंड है आपको सुनाई देंगी। ठीक है, देन नेक्स्ट बार्ड रेस्पिरेशन, बार्ड्स और अटैक्सिक रेस्पिरेशन, बार्ड्स और अटैक्सिक रेस्पिरेशन। ये जो बॉयड रेस्पिरेशन है या फिर अटैक्सिक रेस्पिरेशन है, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन आपको सुनने को मिलता है। जनरली बॉयड रेस्पिरेशन में क्या होता है? सॉरी, and the next is abnormal lung sound और जिसको बोलते हैं adventitious sound. The next is adventitious sound और abnormal respiration sound. Okay, सबसे पहले हम पढ़ेंगे एडवेंटिशियस साउंड, जिसको हम एबनॉर्मल रेस्पिरेशन साउंड भी बोलते हैं। जो भी रेस्पिरेटरी गरगर, जब आपको सर्दी रहती है तब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के साउंड्स आते हैं, तो उनका नेमिंग क्या है, उनको क्या बोलते हैं और कौन कौन के कंडीशन में किस तरह से साउंड्स आते हैं, ये मैं आपको इस लेक्चर में आप पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले क्रैकल्स एंड रेल्स, क्रैकल्स एंड रेल्स, ये बबलिंग टाइप का साउंड रहता है। बबलिंग साउंड सुनाई देता है ऑन इंस्पिरेशन। जब भी पेशेंट इंस्पिरेशन करेगा तब इस तरह से बबलिंग साउंड एट द बेस ऑफ लंग्स के बेस में बबलिंग साउंड। जैसे आप वाटर में कोई भी एक पाइप लेके जैसे हवा फूकते हैं, जब हवा फूकते हैं जिससे बबलिंग साउंड आती है, बबल जैसी, वही सेम साउंड आपको क्रैकल्स रेल्स में बबलिंग साउंड सुनाई देगा लंग्स के बेस एरिया में। ठीक है, जब जब पेशेंट इंस्पिरेशन करेगा तब बबलिंग साउंड आपके लंग्स के बेस पे आपको सुनाई देगा। ठीक है, तो नेक्स्ट, अभी ये डिपेंड करेगा, जो क्रैकल्स है फाइन है, मॉडरेट है या फिर लार्जर है। ठीक है, अगर जो क्रैकल्स है अगर फाइन है तो हाई पिच साउंड आएगा, कैसा? हाई पिच। अगर क्रैकल्स
क्रैकल्स मॉडरेट है तो मीडियम पिच साउंड सुनाई देगा, मीडियम पिच बबलिंग साउंड सुनाई देगा। अगर क्रैकल्स जो है लार्जर है, अगर क्रैकल्स लार्जर है तो लो पिच बबलिंग साउंड सुनाई देगा। समझ में आया? दिस इज डिपेंड्स ऑन द साइज ऑफ क्रैकल्स। ठीक है, तो ये क्रैकर्स कौन कौन से डिसीज कंडीशन में देखने को मिलेंगे? जो ये जो क्रैकर्स या फिर रेल एब्नॉर्मल रेस्पिरेशन साउंड है, आपको या तो निमोनिया, पल्मोनरी एडिमा एंड पल्मोनरी फाइब्रोसिस में दिखाई देता है, सुनाई देता है, पल्मोनरी फाइब्रोसिस। इन तीनों कंडीशन में आपको क्रैकल्स या फिर रेड साउंड सुनाई देगा। सिंपल है, क्रैकल्स और रेड एक जैसा ही है। बबलिंग साउंड सुनाई देता है एट द बेस ऑफ लंग्स, लंग्स के बेस में जब जब पेशेंट इंस्पिरेशन करेगा तब तब बबलिंग साउंड लंग्स के बेस में सुनाई देगा। अभी कौन कौन सी कंडीशन है जिसमें आपको ये साउंड सुनाई देगा? निमोनिया है, पल्मोनरी एडिमा है, ठीक है, पल्मोनरी फाइब्रोसिस है। इन सभी कंडीशन में क्रैकल्स सुनाई देगा, बबलिंग साउंड सुनाई देगा। क्लियर है इतना? अभी नेक्स्ट है विजिंग साउंड। व्हाट इज विजिंग साउंड? विजिंग साउंड को बोलते हैं विस्लिंग साउंड या फिर म्यूजिकल साउंड बोलते हैं। ये सुनाई देगा जब भी पेशेंट एक्सपायरेशन करेगा तब हाई पिच साउंड सुनाई देगा। कैसा? हाई पिच मतलब ज्यादा वॉल्यूम में, ज्यादा जोर से सुनाई देगा। ठीक है, विस्लिंग मतलब म्यूजिकल साउंड सुनाई देगा, जब भी पेशेंट एक्सपायरेशन करेगा तब तब ये साउंड सुनाई देगा। ठीक है, विजिंग साउंड सुनाई देगा। तो ये साउंड किसकी वजह से होगा? नैरोविंग ऑफ एयरवे। एयरवे नैरो होगा, जैसे आपका एयरवे है, एयरवे में क्या रहते हैं? स्मूथ मसल्स रहते हैं। क्या रहते हैं? स्मूथ मसल्स रहते हैं। ठीक है, जिनकी नैरोविंग होने की वजह से क्या होगा? ये विस्लिंग साउंड सुनाई देगा। क्लियर हुआ यहां तक के? अभी अगर पहले आपने सुना तो विस्लिंग साउंड सुनाई दे रहा था, उसके बाद में विस्लिंग साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। ठीक है, अगर साउंड है ही नहीं तो ये समझ जाओ कि जो कंडीशन है वो और भी ज्यादा वर्स हो गई है। ये विजिंग साउंड जो है क्लासिकल साइन है अस्थमा का। मतलब अगर विजिंग साउंड है तो इंडिकेट होता है कि पेशेंट को अस्थमा है। ठीक है, पहले आवाज सुनाई दे रहा था विजिंग साउंड, उसके बाद में ब्रीदिंग साउंड ही एब्सेंट है, तो वो इंडिकेट करता है कि अस्थमा की कंडीशन और भी ज्यादा वर्स हो चुकी है। क्लियर है यहां तक? है होना भी चाहिए। नेक्स्ट है रॉन्ची। रॉन्ची साउंड जो है वो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में सुनाई देती है। इसमें क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, जब भी ब्रोंकस में इन्फ्लामेशन हो जाता है फॉर मोर देन 3 मंथ्स, उसको बोलते हैं क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। ठीक है, जब भी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो जाता है रॉन्ची साउंड आती है। रॉन्ची मतलब स्नोरिंग साउंड आती है, खर्राटेदार साउंड जिसे बोलते हैं। ठीक है, खर्राटेदार साउंड आती है जब भी पेशेंट
जब भी पेशेंट इंस्पायर करेगा, ठीक है, जब भी पेशेंट इंस्पायर करेगा। जैसे कफ करेगा पेशेंट, कफिंग से ये जो साउंड है क्लियर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर बाय कफिंग। अंडरस्टूड? Then the next is fourth, stridor. Next sound is stridor. Which kind of sound it is? Stridor is a high pitched sound heard without the auscultation. इसके लिए स्टेथोस्कोप की कोई जरूरत नहीं है, विदाउट स्टेथोस्कोप ये आपको सुनाई देगा। दिस इज अ हाई पिच, हाई वॉल्यूम साउंड heard without auscultation. स्टेथोस्कोप के बिना ही यह साउंड आपको सुनाई देगा। तो ये कौन कौन से कंडीशन में? एपिग्लोटाइटिस, अगर एपिग्लोटिस का इन्फ्लामेशन हो गया उसमें भी आपको ये सुनाई देगा। लारिंगियो ट्रकियो ब्रोंकाइटिस, अगर लैरिंग्स में प्लस ट्रकिया में प्लस ब्रोंकाई में अगर इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, उस कंडीशन में भी आपको स्ट्राइडर सुनाई देगा, ठीक है। तो इन सभी कंडीशन में आपको स्ट्राइडर ये वॉल्यूम सुनाई देगा। अभी जो प्लूरल फ्रिक्शन है, फिफ्थ है प्लूरल फ्रिक्शन और रब साउंड बिटवीन अ प्लूरल लेयर, बिटवीन अ पैराइडल प्लूरा और विसरल प्लूरा के बीच में जो फ्लूइड रहता है, अगर वो फ्लूइड एब्सेंट था तो जिसकी वजह से फ्लूइड एब्सेंट होने की वजह से फ्रिक्शन के साउंड सुनाई देगी विद द हेल्प ऑफ, किसके हेल्प से? स्टेथोस्कोप की हेल्प से। प्लूरल फ्रिक्शन ड्यू टू absence of fluid between parietal and visceral pleural layer, इसकी वजह से ये साउंड सुनाई देती है। These are a type of sounds which heard in a different type of disease conditions. Disease conditions means lung related disorder में आपको ये सभी abnormal breathing sound आपको सुनाई देंगे। अभी इसके disorders पे रहते हैं, तो हम नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आपको कंप्लीट एनाटॉमी कंप्लीट कर रहे हैं हम। ऑल ऑफ द सिस्टम्स, जितने भी 12 सिस्टम हैं ह्यूमन बॉडी में, इंक्लूडिंग मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये सभी एनाटॉमी में हम कंप्लीट करने वाले। तो एनाटॉमिक को स्टेप बाय स्टेप पढ़ने के लिए चैनल को फॉलो सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। थैंक यू।